नमस्कार दोस्तों। अगर किसी को पुराने से पुरानी खांसी हो, कैसी भी खांसी हो, जा नहीं रही है, बड़ी ज़िद्दी है, तो आपको करना क्या है। ये अमरूद है, ये देख लो अमरूद है। इनको भूनना है। जब भुन जाए तो इनको फोड़ के बीच से 4 टुकड़े करके इनमें काला नमक लगा के छिड़क के जब खाए, कितनी भी पुरानी खांसी हो, ज़िद्दी से ज़िद्दी, वो बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगी। भाई हमारी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, पसंद आए तो लाइक कीजिए। धन्यवाद।